हेलो सर, मैं मधु अग्रवाल सऊदी अरब से। आपके डीआईपी डाइट से मैंने बहुत सारे लोगों का सर्दी ज़ुकाम फ़ीवर तो ठीक किया ही है, और वेट लॉस में मैं बहुत लोगों को एडवाइस करती हूँ जिसका बहुत फ़ायदा लोगों को हो रहा है। थैंक यू सर, दिस इज़ अ मिरेकल डाइट। थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। अगर आपको मेरे बताए हुए डीआईपी डाइट, नाइस प्रोटोकॉल या पोस्चरल मेडिसिन से कभी कोई लाभ मिला है और अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप अपना एक वीडियो टेस्टिमोनियल मुझे व्हाट्सएप कीजिए 9871186229 पर। धन्यवाद।